हेलो जी, सत श्री अकाल जी। किवें मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप सारी ठीक होवेगी। तो चलो जी, अज दा आपां ब्लॉग स्टार्ट करन चले सीगे। सवेर दा टाइम सीगा ते दिन हैगा सीगा फ्राइडे। ते फ्राइडे नूं देखो मैं कपड़े धोनी हुंनी आ। फ्राइडे, बुधवार, बाकी शनिवार ते एतवार नूं आपां धो लैने है ना कपड़े। इत्थे मैं सारे कपड़े धुल गए सीगे, सिर्फ मेरा लास्ट गेड़ा रह गया सीगा ते उहदे च मैं धोने सीगे। देखो परदे वगैरह मैं कढ के रखे होए ने ते परदे धोवांगे। ते फिर मैनू याद आ गया सीगा कि वी मैं सिर वी वॉश करना है ना। ते इत्थे फिर मैं उही कर रही सीगी, अपने बालों नूं लगा रही सीगी तेल। पहला मैं भुल गई, मैं कहा चलो भी बाद च, मेरे ध्यान नहीं है गया सीगा। ते हुण जदों वैसे याद आया मैं कहा चलो हुण मैं लगा लैनी आ, क्योंकि हले मैनू घंटा देखो होर लग जाना है ना कपड़िआं दे विच, क्योंकि सुकणे वगैरह लगाउणे ने तां करके है ना। ते चलो जी, बस तेलां नूं बालां नूं तेल मैं समार के लगा लिया। ते फ्रेंड, अगे वधण तों पहलां जिहड़े अपने चैनल ते न्यू आने हो ना, तां प्लीज़ तुसीं चैनल नूं करो सबसक्राइब। ते देखो तुहानूं मैं वधिया वधिया फिर ब्लॉग बनावांगी दिखावांगी। ते चलो जी, इस करके तुसीं सबसक्राइब करो ते लाइक करो वीडियो नूं। ते वीडियो नूं प्लीज़ तुसीं फुल वॉच करिया करो है ना। कई वारी देखो मैनूं बोलण च बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, ते वैसे फिर मैनूं ऐ हो जांदा वी चलो कानूं आवाज़ कट्टणी है ना, फिर सारी फिर खराब हो जाती है उह जिहड़ा आपां रिकॉर्ड करदे आ है ना। ते चलो जी, इत्थे वैसे मेरे कपड़े वगैरह धुल गए सीगे ते मैं कहा चलो आपां इह कर लैंदे आ, हुण धो वी दिंदे आ अपना इन्ना कु पोर्शन धोवांगे। अंदरों मैं हले नहीं कीता हैगा क्योंकि देखो बच्चे हैगे सीगे घरे ते बारिश दा मौसम भी होया पिया सीगा। अद्धे क कपड़े मैं सुकणे लाते सीगे, फिर मैनूं उह दुबारा यानी कि तारने पए, थोड़ी जी कु कणियां जी आ गईआं सीगीआं ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤਾਰਤੇ ਸੀਗੇ ਕੱਪੜੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਐਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮੌਸਮ ਠੀਕ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਸੀਗਾ ਵੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਹੈਗੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਂਝ ਹੀ ਡਰਾ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮੌਸਮ। ਤੇ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਵੀ ਐਨੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਇਹ ਧੋ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਸੁਕਾ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਸਾਰਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਇਹ ਧੋਤਾ ਅਤੇ ਗੇਟ ਗਰੀਲਾਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੇ ਧੋਤੀਆਂ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਮਿੱਟੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀਗੀ। ਅਤੇ ਬਸ ਸਮਾਰ ਕੇ ਆਪਾਂ ਧੋ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਨਾ ਸਵੇਰੇ 5:30 ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ ਅਤੇ ਟਾਈਮ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ 10 ਵੱਜ ਗਏ ਸੀਗੇ। ਹਾਂ, 10:15 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕੱਪੜੇ ਧੋਂਦੇ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲਾਈਟ ਵੀ ਚਲੀ ਗਈ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਕੁਛ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਕਰਕੇ। ਅਤੇ ਚਲੋ ਜੀ, ਦੇਖੋ ਮੇਰਾ ਮੌਸਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਸਾਫ਼ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਵੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਕਣੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਪਰ ਹਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਵੋਸ਼ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਅੱਧੇ ਕੱਪੜੇ ਮੈਂ ਨੀਚੇ ਸੁੱਕਣੇ ਲਾਈ ਆ, ਨੀਚੇ ਤਾਰਤੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਉੱਪਰ ਲਾ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਬਸ ਮੈਂ ਉੱਪਰ ਕੱਪੜੇ ਸੁੱਕਣ ਪਾਉਣੀ ਆਈ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਐਨੇ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਘਟਾ, ਕਾਲੀ ਘਟਾ ਦੇਖੋ ਚੜ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਏ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਹੈ ਨਾ, ਕੱਪੜੇ ਬਹੁਤ ਯਾਨੀ ਕਿ ਗਿੱਲੇ ਹੋਏ ਪਏ ਸੀਗੇ ਵੀ ਸੁੱਕਣੇ ਨੀਚੇ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਲਾਉਣੇ ਔਖੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਵਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਲਵਾ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਪਰਦਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿੰਗਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਨਾ ਲੀਰ ਬੰਨ ਲਈ ਸੀਗੀ। ਮੇਰੇ ਵੈਸੇ ਦੋ ਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਰਦੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਦੋ ਪਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਯਾਨੀ ਕਿ ਛੋਟੇ ਵੱਡੇ ਨੇ ਵੀ, ਇੱਕ ਰੂਮ ਦੇ ਅਲੱਗ ਨੇ ਛੋਟੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਨੇ ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਕੁਛ ਰਿੰਗ ਨਾ ਨਿਕਲਣ, ਫਿਰ ਮੈਨੇ ਨਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਕਮਰੇ ਦੇ ਦੋਨੇ ਪਰਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੀਰਾਂ ਬੰਨਤੀਆਂ ਹੈ ਨਾ ਰਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਲੀਰਾਂ ਬੰਨਣ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿੰਗਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਨਿਕਲਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹੇ ਕੁ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ ਵੀ ਉਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਤਾ ਰਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਇਸ ਕਮਰੇ ਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹ ਇਸ ਕਮਰੇ ਦੇ ਨੇ। ਮੈਨੇ ਦੋਨੇ ਪਰਦਿਆਂ 'ਤੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਲਰ ਦੀਆਂ ਲੀਰਾਂ ਬੰਨਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਅਤੇ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਹਨੇਰੀ ਫੁੱਲ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਐਨ ਕਾਲੀ ਘਟਾ ਚੜ ਕੇ ਆ ਗਈ ਸੀਗੀ। ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਠੰਡਾ ਠੰਡਾ ਮੌਸਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਨਜ਼ਾਰੇ ਆ ਗਏ ਸੀਗੇ। ਮੌਸਮ ਨੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਨਜ਼ਾਰੇ ਲਿਆਤੇ। ਆ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਘਟਾ ਚੜ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਟਲ ਜੂਗਾ ਹੈ ਨਾ। ਲੈ ਉੱਡ ਵੀ ਗਈ। ਕੱਪੜੇ ਹੁਣ ਫੇਰ ਲਾਉਣੇ ਪੈਣਗੇ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਹਵਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਗਿਆ ਮੀਂਹ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਮੀਂਹ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਭਾਬੀ। ਹੈ ਤਾਰੇ ਕੱਪੜੇ ਦੇਖਦੇ, ਕੱਪੜੇ ਦਿਖਾਉਣੇ।
बापरे तू दिख रही है मैं क्यों दिखूंगी टल गया बदल ता ऐ हवा जी आ गई वधिया टल जे एक पासे ला ले कट्ठे दे ला दे तोते मुंह तो टल गया उधर साफ हो गया नंगे तू सेड़ चल आला ते फ्रेंड इत्थे आ गए सीगे हुण मम्मी ते मैं क्या मम्मी नूं मैं लाता हुण आंदे सार कम है मैं क्या मम्मी इन्हां च मैं क्या मिट्टी पा के मैं क्या इह लगा दो प्लांट जे मैनू ना थोड़ा अपने हाथ नाल बैम जिहा हो जांदा मैं क्या पता नहीं होणगे कि नहीं होणगे मैं एक दो वारी लगाए ने पर भी नहीं कि लगा तो लैंदे पर मैनू इन्ना है नहीं गा भी किवें उह होऊगा ग्रो जिहा होऊगा है ना मम्मी नूं चलो है गया मैनू ऐ हुंदा भी मम्मी काफ़ी बूटे चलो मेरे लगा के जाते हैं वह हो जाते हैं है ना तो करके हूँ भी मैंने दो दिन सिर्फ एंजी अपने रह गए सीगे खाली ये गमले वगैरह क्योंकि मम्मी नूं थोड़ा कि टाइम नहीं लग्या सीगा आ तो जाते सीगे रात नूं मम्मी इत्थे पर इन्हां च यानी कि मिट्टी वगैरह नहीं पाई सीगी तो इत्थे हुण मैं बस मम्मी नूं फिर आंदे सार कहता सीगा मैं कहा मम्मी ये काम पहला मैं कहा तुसीं करके जाओ तो मैं कहा इन्हां नूं लगा के जाओ तो मैं लगा बना रही सीगी हुण बच्चियां लई रोटी है ना परौंठियां वगैरह बनाउंदी सीगी तो देखो इत्थे आरू भी आई हुई है भाभी अज गए हुए ने अपने दवाई लैन गए ने तो इस करके फिर आरू नूं मेरे कोले छड्ड गए सीगे भतीजी नूं ते हवा बहुत सोहनी चल रही सीगी मौसम बहुत सोहना होया पिया सीगा मैं हले कपड़े लाए नहीं सीगे मैनू ऐ सीगा भी जिन्नी कु भी इन्हां नूं हवा लग जाए है ना चंगी गल है क्योंकि कपड़े ना बहुत ज़्यादा होए पए सीगे तो मैं क्या हुण इन्हां नूं पावांगी कित्थे जिहड़ी अपने अंदर बरांडे च यानी कि तारा बन्नियां होईयां सीगियां उह भी रमनीत दे डैडी ने खोलतीयां सीगियां जदों आपां ने लपाई वगैरह कीतियां सीगियां मखा बस मखा जदों मीह उतरिया तां मैं नाल दी नाल उतार लवांगी इन्हां नूं मैंने चलो जिनी हवा लगती है लग जाते तो इतने वैसे रमनीत भी अपनी दादी की हैल्प कर रहा है वे जिमें मम्मी कर रहे थे ना उम्मी देख देख के प्लांट लगा रहा है तो मम्मी ने भी मिट्टी च भरता सीगा फिर मम्मी ने गाला कढ़िया फिर उठ के भज गया रोन लग गया फिर वह तो चलो जी हुण मैं रोटी रोटी बना के बच्चों लिए आ गई सी बच्चे खाण लगे ने रोटी तो इतने मैं बस मम्मी नाल हैल्प करवा दिनी हाँ भाई जड़े जड़े प्लांट अपने लगाने ने है ना प्लांट तो अपने को कुछ पे सीगे जड़े हैगे सीगे है ना मैं कुछ खराब हो गए सीगे पर चलो फिर भी यानी कि एक पासे मैंने रखे हुए सीगे कोई लफाफे दे विच कोई किसे दे विच तो चलो बचत रह गई सीगी तो इतने मम्मी देखो ये लगा रहे ने अपने वैसे मिट्टी पा के तो उपर रे जी पई सी रे नहीं हैगी कह सकते अपा वो जिहड़ा मिक्स सुक्का गोहा जिहा हुंदा की कहिंदे ने उहनूं है ना वह पाथियां जिहड़ा हुंदा जिहड़ा वह लिया के फिर मैंने उपरों की मम्मी ने वह छिड़कता सीगा यानी कि और ये काम कर जाता होना है ना ता करके तो चलो जी इतने देखो मम्मी ने सारे प्लांट लगाते ने बस दो तीन कि रह गए सीगे एक च तुलसी वगैरह लगाती सीगी तो एक च मनी प्लांट जिहड़ा लिया सीगा मैं है ना चोरी करके मम्मी दो तीन वारी मनी प्लांट लगा के गए ने पर मनी प्लांट हुंदा ही नहीं है गया पता नहीं की गल है तो ऐतकी देखते हैं भी होगा कि नहीं होगा दो साल मंगू हो गए मेरे मनी प्लांट बिल्कुल भी नहीं होया है गया तो चलो जी देखते हैं भी ऐतकी होगा कि नहीं ऐतकी भी मम्मी ने लगा रहे ने तो इतने अपने देखो कड़ी पत्ता लाता तो हुण आ गया सीगा देखो शानू और आरू दोनों लड़ पे ने आरू ने शानू की लै ली रोटी वो प्लेट च खाण लगी कहिंदा रोन लग गया भी मेरी प्लेट च नहीं रोटी खानी हैगी हुण दादी नूं शिकायत लाउण आया सीगा तो चलो जी हुण मैं उन्हां नूं अड्ड अड्ड रोटी पानी देती प्लेटा अलग अलग च पाती है तो उन्हां नूं मैं यानी कि आरू बैठ के खा रही सीगी तो उन्होंने काम च धंधे चलो अपने लगाता सी यानी कि बिठाता सीगा उन्होंने मैं तो देखो शानू तो हले भी यानी कि रोई जांदा सीगा जिद कर रहा सीगा भी उन्हें मेरी प्लेट च घ्यो खाधी है तो चलो जी हुण देखो आ गया सीगा मीह फटाफट मैं कहा मैं ला दिनी हुण कपड़े नहीं तो भी जिन्नी जिहड़ी भी इन्हां नूं हवा लगी है फिर दुबारे गिले हो जाणगे है ना भी सारी अपनी मेहनत ते फिर यानी कि पोचा जिहा फिर जूगा पानी फिर जूगा है ना तो बस जिहड़ा समान फिर चक्कण वाला सीगा मीचो मैं फटाफट चक दिनी हाँ तो कपड़े कुपड़े ला के हुण तां इह सुक्के भी नहीं हैगे सीगे तो गिले यानी कि काफ़ी सीगे काफ़ी गिले होए पए सीगे क्योंकि जिहड़ी हवा सीगी ना ठंडी सीगी
अगर जे दूजी हवा चलती है जिवें धुप धुप होंगी तो फिर तो देखो सुक जाते है ना, पर यह हवा नमी वाली सीगी क्योंकि पहला भी सवेरे जो मैं कपड़े धोरी सी उदों भी 15 मिनट मीह पिया सीगा। तो चलो जी कपड़े कुपड़े आप हुण ला दिंदे आ, ते हुण मम्मी देखो बेचारी मैंने लगाई हुई है, तो मम्मी ने यानी कि मम्मी काम ते गए सीगे ते फिर सीधे इधर आ गए सीगे, ते इधर आउंदे सार फिर मैंने काम लाता सीगा मम्मी नूं, ते मम्मी तो फिर कह रही सीगी कहिंदी मैनूं कित्थे फसा के धरता, क्योंकि जदों असीं इह कर रहे सीगे फिर ना मीह उतर आया सीगा यानी कि तेज हो गया सीगा मीह, ते फिर असीं ने मम्मी नूं जान नहीं दित्ता सीगा तां करके। ते चलो जी इत्थे हुण असीं सस नूं हां कर लैने आ, यानी कि इधर दी आपां चक धर जी जिहड़े प्लांट लग गए ने उन्हां नूं इक साइड ते कर दिंदे आ, ते सारे प्लांट यानी कि बाहर ही रख ले सीगे, वैसे रखने तो आपां ने अंदर सीगे पर बाहर इस करके रख ले सीगे, मैं कहा चलो इन्हां नूं थोड़ा कु मीह दा मीह मिल जाणा है ना, भी इह भी थोड़े जिहे कु खिल जाणगे हस जी पैणगे तां करके भी वधिया इह भी नहा नूं लैणगे, क्योंकि काफ़ी टाइम बाद मीह पै रहे अपने हो गए घट्टो घट्ट 2 महीने वांगू हो गए शायद मीह पए नूं, ते इस करके है ना मैं कहा चलो जी इन्हां नूं वधिया अपनी हवा पानी मिल जूगी। इतने पाँदी सी मैं मिट्टी क्योंकि ये ना थोड़ी जी किटा के दरारा जी रह गई सी, मैं क्या पानी ने इन्ना बच्चे खड़ जी जाए है ना भी रोड़ जी हो जूगी भी चलो मिट्टी जी पा दें नहीं तो फिर पानी किटा भी नीचों की हो जूगा ता करके। तो मम्मी हूँ सूँ ना रमनीत के डैडी भी नाले मैनू बोल रहे थे भी कैमे का फर्श पाया भी ढाल उच्ची नीवी की हुई है, कहती जे मैं होंगी कहती मैं वह करवावगी कहती हूँ पट के भी जो आ गया कहती दुबारे करवाऊंगी, मैं हाँ चलो ठीक है। तो चलो जी आप हूँ लै लें अपने जोड़े अज के न्यू सबसक्राइबर ने व्यूवरस ने अपना उन्होंने नाम एक है विवान सिंह जी, तो एक है दविंदर सिद्धू, तो एक है मनदीप वीडियोज़ से अपन कमेंट करते हैं। थैंक यू जी थोड़ा सार्या का, परमात्मा थोनों हमेशा खुश रखे चढ़दियाँ कला के रखे। तो चलो जी देखो मीह बहुत ज़्यादा तेज हो गया, तो हूँ मम्मी लग रही सी सानू गाला क्ढन मैनू तो रमणीत न, क्योंकि सने ना मम्मी ने जान नहीं दिता है, तो वैसे इंज बोली जाते भी कैद करके रख लिया कहते मैनू, तो देखो मैंने अपनी सस न कैद कर लिया, देख लो किमें कैद किया भी बस बोली जाते इतने गेट से खड़े सके भी कदों मीह रुके तो कदों मैं जावा है ना, तो बस मैं तो रमणीत कही जाते भी है ना मम्मी ठहर के वग जी भी फिर वग जी भी जो मीह रुक गया है ना बस, पर मम्मी गेट से ही खड़ी रही भी कदों रुके कदों मैं जावा, पर जो मीह रुकया नहीं है फिर मम्मी बस मीह च ही भज गए थे भी जो थोड़ा कु हौली हो गया सीगा पानी बहुत खड़ गया सीगा। तो चलो जी हुण आपां करदे अज दी वीडियो दा एंड, तो किवें दी लगी अज दी वीडियो तुसीं कमेंट करके जरूर दस्यो, अगर जे न्यू आने तां चैनल नूं कर लो सबसक्राइब, कल नूं फिर मिलांगे।